दोस्तों, आज ये लड़की इतना हड़बड़ी में मेकअप क्यों करवा रही है? दरअसल में दोस्तों आपको बता दें कि इस लड़की के फ्रेंड के आज बर्थडे होती है और इसके फ्रेंड बस केक को कुछ ही देर में कट करने वाली होती है, लेकिन ये लड़की अपने दोस्त के बर्थडे पार्टी में जाने के लिए बहुत हड़बड़ी में मेकअप कर रही थी। आपको क्या लगता है ये लड़की अपने दोस्त के बर्थडे पार्टी में पहुंच पाएगी? लेकिन उसे देखने से पहले आप लोगों में से जो भी पैसों से ज्यादा अपने माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में लव यू मॉम जरूर लिख देना। तो दोस्तों ये लड़की झक्कास तरीके से मेकअप करके केक काटने से पहले